आप देख रहे हैं उस क्रो बॉय को जो अपनी एक आवाज़ से यहाँ पे उपस्थित बहुत से कौवों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। आप देख सकते हैं इस समय आकाश पे या आसपास एक भी कौवा मौजूद नहीं है, लेकिन अभी थोड़ी देर बाद इसके बुलाने पर यहाँ पे सैकड़ों की संख्या में कौवे उपस्थित हो जाएंगे। अब आप देखेंगे किस तरह बुलाता है कौवों को और कौवे किस तरह निकल के आते हैं। करते रहो करते रहो।